इसको एडजस्ट कर रहे हो, आप इसको एडजस्ट करोगे कि इसको एडजस्ट करोगे, इसको एडजस्ट करोगे ना, ऊपर से नीचे करोगे, और जब ऊपर से नीचे की तरफ जाओगे तब इसको एडजस्ट करोगे, इसको 1 2 3 4 5 6, ये अलाइनमेंट होगा 1 2 3 4 5 6, ठीक है। ये आपका T1 T12, ठीक है, ये रखा हमने, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7, फिर से देखो, ये रखा हमने, ये हमारा स्पाइनल कॉर्ड है, उसके बगल में जो खड्डा है, वो खड्डे में हमारा हाथ गया, अब इसको हमको दबाना है, प्रेस करना है, 1 दबा के फिर इसको ओपन करना, 1 दबा के ऊपर 2 3 4 5, समझ में आया? करो बंद प्रैक्टिस। बंद